जी दोस्तों, तो आप सबको पता है कि आप सब जानते हैं इस वक्त जो है सो सीज़न ख़त्म हो गया है। सीज़न बिल्कुल ख़त्म है। तितर जो है सो अपनी बुलाया वगैरह छोड़ चुके हैं। बिल्कुल काफ़ी तितर जो है सो क्रूज़ में लग गए हैं कुछ दिन पहले। बाकी जो तितर हैं वो भी जो है सो धीरे धीरे हौले हौले करके क्रूज़ें कर रहे हैं। अभी मौसम काफ़ी बदल रहा है और बदल गया है, क्योंकि दिन में हल्की फुल्की कोई गर्मी होती है, वो भी यानी ऐसे समझ लें कि पंखा हम अगर ना भी चलाएं तो टेंशन नहीं है। अब इस वक्त जो है तो पिछली रात को तो काफ़ी ठंड पड़ना स्टार्ट हो गई है। जो ऊपर वाले इलाके हैं पंजाब वाली साइड, वहाँ पे तो काफ़ी ज़्यादा सर्दी आ गई है। सिंध में भी जो है सो अच्छी ठंड होना स्टार्ट हो गई है। पिछली रात ठंड पड़ना स्टार्ट हो जाती है काफ़ी सारी। और सुबह को जब उठते हैं तो त्रेल वगैरह भी हमें देखने में आती है कि त्रेल भी रात को पड़ती है, जिस वजह से काफ़ी ज़्यादा बीमारियां फैलने का खदशा होता है। इसी मौसम में इंसान हैं, जानवर हैं, परिंदे हैं, सबको ज़ुकाम, खांसी, गला खराब, सभी जो जानदार हैं, सभी जो जीव हैं, सब में यही मसले मसल ये बीमारियां हो जाती है। इसी वजह से हमने अभी तितरों का, अपने परिंदों का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। अल्लाह पाक बरकत डाले आपके परिंदों में। अल्लाह पाक आप परिंदों को हमेशा फिट फाट सही सलामत रखे, बीमारियों से इनको दूर रखे, बचाए रखे। कि अल्लाह पाक आपको और आपके परिंदों को सही सलामत और फिट फाट रखे। तो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ कि इस मौसम में हमें करना क्या चाहिए। जब ये मौसम बदल जाता है सर्दी में, सर्दियाँ आते आते जो गले वगैरह ख़राब होते हैं, ज़ुकाम, खांसी, बलगम, ये इसी का जो इलाज हम आज करेंगे। बिल्कुल ही सिंपल और देसी नुस्खा मैं आपको बताऊंगा। आपने बिल्कुल 5 मिनट में आप बना लेंगे अपने घर में। ये चीज़ें जो है सो ऑलरेडी हर घर में जो है सो हर वक्त मौजूद होती हैं। ये जो हम आज पानी बनाएंगे, ये आप चाहे तो खुद भी इस्तेमाल कर सकते हैं, अपने बच्चों को भी पिला सकते हैं, अपने परिंदों को भी पिला सकते हैं। अगर आप अपने हिसाब से ये कहवा बनाएंगे तो थोड़ा मिकदार उसका आपने कम रखना होगा। अगर आप तितरों के लिए बनाते हैं तो उसमें जो है सो पानी का जो मिकदार है थोड़ा बढ़ाना होगा। और जो ये जड़ी बूटियाँ हैं ये थोड़ी कम रखनी होगी। मैं आपको तितरों के हवाले से ये चीज़ बता रहा हूँ। एक डली आपने थोम, जिसे लहसुन कहते हैं, एक डली उसी की हो। 1 इंच जितना या उससे भी कम जो है सो टुकड़ा अदरक का। ऐसे को आपने 1 लीटर पानी में रख देना है चूल्हे के ऊपर गर्म होने के लिए। और जो है सो आपको बाज़ार से आसानी सब्ज़ टी मिल जाएगी। साशे में मिलती है, डब्बी में मिलती है। अगर सब्ज़ चाय आपको मिल जाती है तो वेल एंड गुड। अगर सब्ज़ चाय आपको नहीं मिलती है, जो सब्ज़ चाय होती है, वो ग्रीन टी आपको नहीं मिलती, तो फिर जो आम चाय हम घर में बनाते हैं उसी का जो 1 आधा चम्मच है उसमें ज़रूरत, उसी पानी में डाल देना है आपने। 5 से 10 मिनट इसको, 5-7 मिनट इसको अच्छे तरीके से तेज़ आंच पे जो है इसको पका कर जो ये कहवा बनाना है। कहवा बनाने के बाद आपने इसको करना है ठंडा। जब ये ठंडा हो जाए मुकम्मल तौर पे है, यानी कि पीने के काबिल हो जाए, आपने किसी बोतल या जार वगैरह में भर लेना है। तितर को जब देते हैं, अगर आप ऐसे देंगे तो अभी बहुत ज़्यादा जो इनका गले की खराश, ज़ुकाम, बुखार ये निकलना स्टार्ट हो जाएंगे। अगर आप एक और चीज़ इसमें मिलाएंगे तो फिर तो इसमें जो है 4 चंद और लग जाएंगे। अगर आपने इसकी ताकत और इसका जायका और इसका असर बढ़ाना है तो फिर आपने इसमें 3 से 4 कतरे जो है सो शहद के डालने हैं। जब तितर को दे, तितर के हिसाब से अगर डाल रहे तो भी आपकी मर्जी है, या तो उसी वक्त में मिला कर रख दे। पर बहरहाल जब आप तितर को ये कहवा देते हैं तो उसी वक्त थोड़ा जा उसमें 1-2 कतरे पानी के डाल के आप आधी कोली तितर को दे दे। इंशाल्लाह इससे उसका ज़ुकाम, गले की खराश, बलगम, खांसी, बुखार, सब चीज़ें जो है सो अपनी बेहतरी की तरफ आना स्टार्ट हो जाएंगी। इनका मादा जो है सो काम करना स्टार्ट करेगा, अच्छी भूख लगेगी और काफ़ी ज़्यादा जो है सो बीमारियों से महफूज रहेंगे, पाक रहेंगे। ये नुस्खा आपने 8 से 10 दिन के बाद दोबारा आजमाना है। तो आपने कमेंट बॉक्स में बताना है कि आपको हमारी आज की वीडियो कैसी लगी। वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दे। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय चैनल। अल्लाह हाफिज़।